हाय हेलो गाइस, शेरला व्लॉग्स में आपका स्वागत है। अभी मैं फ़िलहाल आया हूँ शिरगांव बीच, जो पालघर में लगता है। ये देखो, बहुत बड़ा बीच है और यहाँ पे मैं भी आ चुका हूँ एंजॉय करने के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ। शिरगांव बीच, पालघर। कैसा लगा आपको शिरगांव बीच पालघर का? लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, रिप्लाई दीजिए।